सारा ये तोता मुझसे बातें कर रहा है, ये मुझसे बातें कर रहा है ये वाला। आगे देखो। जस्ट फिनिश्ड जिम। आज का दिन जो है जिम से ही शुरू हुआ था। तो नाउ आई एम गोइंग होम और 1 बज रहा है, बल्कि बज गया है। तो आई हैव टू हरी गो होम एंड यस देन वी आर गोइंग आउट। So hello everyone, assalamu alaikum, welcome back to my channel, welcome back to another vlog. If you are not subscribed, जल्दी से जाए and subscribe. Anyways, तो जिम से मैंने अपना दिन शुरू किया क्योंकि मैं शाम को नहीं आ सकती थी, क्योंकि वी आर गोइंग आउट फॉर ग्रोसरी टू अनदर सिटी, 2 hours ड्राइव। तो इसलिए आई स्टार्ट माई डे विद द जिम, ताकि शाम को अगर लेट भी आता है, क्योंकि 6-7 बजे बंद हो जाता है एंड आई एम क्वाइट श्योर कि उससे ज़्यादा ही लेट हो जाएगा, घर आते आते 8-9 बज सकते हैं। तो इसलिए जो है मैंने फिर पहले ही जिम कर लिया एंड नाउ गोइंग होम एंड देन फिर हम तैयार होकर निकलना है। सिर्फ 68 किलोमीटर्स रह गए हैं टैंक के, मीन्स कि मैं सिर्फ 68 किलोमीटर ही ड्राइव कर सकती हूँ बिफोर गाड़ी बंद हो, और इसलिए घर जाते जाते पेट्रोल भी डलवाना है। नाइस, डलवाना नहीं, डाल। गुड मॉर्निंग सारा, गुड मॉर्निंग सारा, गुड मॉर्निंग सारा, वालेकुम सलाम सारा, वालेकुम सलाम सारा, वालेकुम सलाम। फिर टैब लेके बैठी हुई। उठ जाओ, जाना है, तैयार हो जाओ, उठ जाओ, उठ जाओ, जाने। You too, get up and get ready. Guys, look at this. यहाँ सारा जी तैयार हो रही है, यहाँ मैं तैयार हो रही हूँ। मेरे साथ साथ ये लड़की जो है ना, ये मैं देख के तैयार हो रही है, हैं? मेरे साथ खड़ी होके मैडम तैयार होती हैं जी? And guys, she wants to become a young teenager. Yep. Like not a young teenager, but a like small teenager of the height, not the age. Yeah. Abhi, she's not even 13 yet, and she's going to be 9-year-old. Yeah, 4 years. She's going to be 9 now, and she already wants to be a teenager. Chale ji, we all are ready. Jenny, let's get out of the house now. Chalo. Before I forget, I'm gonna take my chai. Sarah found a cute. Sarah found a cute little ladybug. Do you want to take it home now, or what? I want to like take care of it because it's not. अगर वो कपड़ों में चला जाए तो? कपड़ों में? हाँ, आपके कपड़ों के अंदर। यहाँ छोड़ दो ना, सब पौधों में छोड़ दो। Nope, there's bees and it. तो bees नहीं खाएंगी उसको, छोड़ दो। Please. So we're safe. We can't get burnt or anything. ग्रोसरी ऑलमोस्ट सारी हो गई है, गोश्त वगैरह, सब्जियां, फल सब ले लिए हैं। बस सिर्फ एक पाकिस्तानी दुकान है, वहाँ जाके जो है कुछ मसाले और आटा वाटा देखना है, उसके बाद घर फाइनली। सारा के जो दादा को उन्होंने ये ड्रेस सारा के लिए लिया है। सारा मुझसे कह रही थी ड्रेस चाहिए एंड आई वाज लाइक मैं नहीं दिला रही ड्रेस। तो वो अपने दादा अबू के पास गई और उसके दादा अबू ने जो है ना, यानी कि सारा के दादा ने जो है उसकी ख्वाहिश पूरी कर दी ड्रेस की। माय गुडनेस, सारा इज सो, आई वुड से अल्हम्दुलिल्लाह, माशाल्लाह, शी इज सो लव्ड। बट गाइस, दे आर सो ब्यूटीफुल इयररिंग्स यहाँ पे, ये देखें, इतने प्यारे इयररिंग्स हैं ये वाले। है ना? हाँ, हार्ट। या आई रियली लाइक दीज। बड़े साइज में भी हैं, ये देखो यहाँ पे, ये बड़े साइज में कितने प्यारे लग रहे हैं ये झुमके। अब बस इनफ। चलिए जी, ग्रोसरी सारी हो गई है और अब हम लोग जाए यहाँ पे जो ना प्यारा सा एक पार्क सा आया, आप लोग देख सकते हैं, एक फंकी सी वाइब है इस पार्क की। तो हम लोग यहाँ पार्क में आए हैं so that Sarah can have some fun, right? Is this not a nice park? Yeah. Yeah? So let's have fun.
तो दिस इज़ हाउ द पार्क लुक्स लाइक. यहाँ पे एक वो है फुटबॉल ग्राउंड है खेलने के लिए और वहाँ पे एक एरिया बनाया है बच्चों का खेलने के लिए. यहाँ पे आई डोंट नो सम कैसल टाइप बच्चों की खेलने की जगह ये ऊपर बनी हुई है सीढ़ियों ऊपर जाके. और यहाँ पे जगह है वो वहाँ पे देखें ये यहाँ पे बच्चों के खेलने के लिए इस तरह से. यहाँ पे काफ़ी सारे परिंदे हैं यहाँ पे तोते वगैरह. क्यूट. Oh, you're so cute. Hello. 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 Oh, they're so cute. यहाँ पे भी एक छोटा सा एरिया बना हुआ है. यहाँ पे यहया बच्चा बन गया है. क्या हो रहा है सारा? डर? आओ जानी चीज हर्टिंग. It's so weak. They have bunnies here. Oh, they're so cute. Oh, ये bunnies कितने cute हैं. Oh. ये यहाँ पे ये वाइट वाला और वहाँ पे ग्रे भी है. They are so adorable. Oh, यहाँ पे भी है bunnies. काफ़ी अच्छा एक बच्चों की वाइब के साथ और थोड़ा टीनेज वाइब के साथ बहुत अच्छी जगह जो यहाँ पे बनी हुई है खेलने के लिए. वेरी नाइस. This birdie here wants to play with me. Hello. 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 You wanna bite? Bite this. You bite? Yeah? You wanna bite? Bite this. Bite this. Bite this. No? Okay. You want my hand? Hello. Hello. Baby. जैसे यहाँ पे काफ़ी तरह के 3-4 किस्म के तोते हैं. यहाँ पे एक तरह के नहीं जैसे एक तो ये वाला है फिर वहाँ पे वो वाली ब्रीड है जैसा की. अरे बाहर की वजह से दिखाई नहीं दे रहा ठीक से. बड़े तोते भी हैं थोड़े. वेरी नाइस. सारा ये तोता मुझसे बातें कर रहा है. ये मुझसे बातें कर रहा है ये वाला. आगे देखो. Hello, Hanji. We're talking about you. Yeah, we are. Look who's there. Look who's here. Hello. काटेगा हाथ पीछे. देखा? See? Hello. Can you talk? Nice. They're colorful. That's why I'm asking. Maybe if you teach them. It's talking to you. Hi, what's your name? आपके नाम क्या है? सारा डर गई. And then I guess that was a yes. What do you do these days? Wow, that was rude. Oh, He's playing. He's playing. He's here now. He's here now. Okay, Oh, you are showing off, huh? You're showing off. You're Oh, cool. Now he's here. He was showing off. Open his wings. He opened his wings and then was showing off. Look at me. I'm beautiful. Baby. Hello. Huh? Andy, we're talking to you. Oh, this is so cute.
तोते ने सारा को डरा दिया है। चलो जी, घर आ गए हैं, रात के 12 बजने वाले हैं और घर हम लोग आए हैं 11 बजे तक घर पहुंचे हैं। तो डैम एग्जॉस्टेड बोथ वेज, जाते हुए भी और आते हुए भी मैं ड्राइव कर रही थी, तो मैं तो एक्स्ट्रा ही जो है थक गई हुई हूँ, क्योंकि yahya was with his dad and I was driving the other car. So very exhausted. Or it was a good day though. It was a nice day that I had, especially when we went SARA के साथ to playground था वहाँ पे. That was quite nice actually. I really liked it. Anyways, तो करती हूँ इस वीडियो को यहीं पे खत्म और आप लोगों को मिलती हूँ अपनी नेक्स्ट वीडियो में. Till then, don't forget to like, share, comment and subscribe बटन कर दें. खुश रहे, प्यार बांटिए. अल्लाह हाफिज़. शब बख़ैर. गुड नाइट. शुभ रात्रि.